बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद आप खैर खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत ही खुश होंगे। ये जो कप में आपको डलता हुआ नज़र आ रहा है ये कावा है, क्योंकि मौसम चेंज होता जा रहा है, नज़ला ज़ुकाम, गला ख़राब, बलगम ये स्टार्ट हो गई हैं। तो ये आप कावा बनाएँ और इनसे जान छुड़वाएँ। बच्चों को भी पिलाएँ, आप जैसे भी 1-2 चम्मच करके इसे पिलाएँ और ख़ुद भी पिएँ। बहुत ही अच्छा है और ये देसी रेसिपी है एक किस्म की। इसके में जो चीज़ें ऐड होंगी वो है सौंफ, गुड़ और दालचीनी। गरम मसाले के अंदर होती है, अगर नहीं है तो वैसे आप ले लें। और थोड़ी सी अदरक, इलायचियाँ 2 अदद और पुदीना। ये आपके किचन में चीज़ें अक्सर मौजूद होती हैं। इसे बनाएं और नज़ला ज़ुकाम या गला ख़राब हो रहा है या बलगम आ रही है, कोई भी इस तरह का यानी कि मौसम चेंज होने की वजह से हो रहा है, तो ये आप 1 कप बनाएं और पिएं और इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये मैंने पानी ऐड करके बॉयल होने के लिए रख दिया था। इसमें मैं जो ऐड करूँगी वो है दालचीनी, सौंफ 1 चम्मच, 2 अदद इलायचियाँ, गुड़ थोड़ा सा, पुदीना, अब इसे मैं इतना पका लूँगी, यानी कि ये मैंने हाफ़ रखा था, हाफ़ लीटर, लेकिन इतना रह जाए कि ये सिर्फ 2 कप बन जाएं, यानी कि अच्छे तरीके से इसे बॉयल होते रहें, पकाते रहें। और जैसे ही आप ये पिएंगे आपको जो गला बंद हो रहा है उसको भी अंदर जाकर सुकून भी मिलेगा और बिल्कुल वो ठीक हो जाएगा। और अगर खांसी हो रही है, ज़ुकाम हो रहा है, तो वो भी इंशाल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये बच्चों को भी बल्कि आप पिलाएं, मौसम चेंज होता जा रहा है, और ख़ुद भी 1 कप रोज़ बना के इसे पी लिया करें। ये दवाइयाँ वगैरह हो गई, मेडिसिन से बचें, घर की चीज़ें इस तरह बना के आप पिएँ तो इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक रहेंगे। मौसम चेंज होता भी रहेगा तो आप पे कोई असरअंदाज नहीं होगा उसका। और अपने प्यारों के साथ खुश रहें, अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।